अस्सलामुअलैकुम भाई, सबको वेलकम हो गया ब्लॉग के अंदर। इस ब्लॉग को आगे तक देखना और लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर देना। बॉस, सब्सक्राइब करने में क्या जाता है यार, कर दिया करो, हौसला अफजाई हो जाती है थोड़ी। और दूसरा ये है कि क्या कहते हैं, आज मैं जा रहा था काम से, तो पहले मैंने बोला बाइक का चेकअप करा दूँ अपने मैकेनिक के पास जाके, क्योंकि ये मिसिंग बहुत कर रही थी और ट्यूनिंग व्यूनिंग भी करवानी थी मुझे इसकी। ये सामने मेरी बाइक खड़ी हुई है, अभी मैकेनिक के पास आया हूँ। तो हमारे मैकेनिक साहब अपनी ये सामने शॉप है उनकी, ये बंद करके बैठे हुए हैं, दरवाज़ा जो है। अभी उन्हीं का इंतज़ार कर रहा हूँ मैं, कहीं ऐसा ना हो भी निकल जाए रास्ते में फिर रोना पड़ जाए। हाँ तो यार, अभी हमारे मैकेनिक साहब आए और जैसा मैं दिखा सकता हूँ, ये सामने ये अभी इनकी दुकान खुली है और अभी वो गए हैं बाइक टेस्ट करने के लिए हमारी। जब वो टेस्ट वेस्ट करके आएंगे फिर ही पता चलेगा क्या क्या काम है बाइक के अंदर। मिसिंग वगैरह बहुत कर रही थी, मैंने बोला करवा के चलो काम, वरना ऐसा ना हो रास्ते में फिर बैठना पड़ जाए किसी और मैकेनिक के पास। ये सामने हमारी बाइक का काम हो रहा है और इसीलिए इसके पास आता हूँ, अपने मैकेनिक के पास, क्योंकि ये मुनासिब पैसे लेके और काम भी मतलब ये है कि लटकाता नहीं है, जल्दी करके दे देता है काम। हाँ तो यार, बाइक का काम वाम करवा के और जो थोड़े बहुत काम थे वो करवा के अभी फ्री होके अभी घर आया हूँ। अभी फ्रेश होके उसके बाद खाना खा के फिर इंशाल्लाह ताला ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं। हाँ तो यार, आज वीडियो जो है वो बड़ी ठीक जगह से स्टार्ट की थी मैंने, क्योंकि मैं गया था मैकेनिक के पास। मैंने बोला यार क्यों ना यहीं से मैं ब्लॉग करना स्टार्ट कर दूँ। तो उसके बाद सीन कुछ ऐसा हुआ कि वहाँ से फिर फ्री होके 2-3 काम निपटा के फिर घर आए, फिर अभी आके नहाया। उसके बाद ये है कि अभी बस नमाज़ पढ़ के खाना वाना खा के उसके बाद फिर जाएंगे दोस्त के पास। उसने कोई नई स्टेट खोली है तो कब से कॉल कर रहा था, बुला रहा था, तो उसके पास जाएंगे मिलने के लिए। उसके बाद बैठेंगे थोड़ी सी देर, फिर इंशाल्लाह देखते हैं आगे फर्दर क्या करना है क्या नहीं करना। ये रहे हमारे वो दोस्त जिनसे बात किए मिले हुए अरसा हो गया। ये डीलिंग स्टेट पे बैठ के नहीं, चलते फिरते करते हैं ये। काफ़ी टाइम बाद इनके पास आए हैं, ये देखें शुरू हो गए। क्लाइंट तो छोड़ता ही नहीं है इनको, क्लाइंट पकड़ के रख लेता है, कहता है ऐसा डीलर हमारे को चाहिए। 30,000 रुपये की जगह ये 15,000 रुपये कमीशन लेते हैं। ये लो दे दी, ऑफर दे दी इन्होंने। सर आप सेल परचेज का काम कहाँ करते हैं? कहीं भी नहीं, सेल परचेज करनी नहीं है भाई। तो रेंट का काम कहाँ पे करते हैं? तारिक बिन ज़ियाद में किस नाम से आपकी स्टेट है? ज़रा सा बता दें, जिस जगह पे आप काम करते हैं बता दें। तारिक बिन ज़ियाद, मॉडल कॉलोनी, शाह फैसल टाउन, खोसा कोट, मोइनाबाद और काजमाबाद। ठीक हो गया। तो अपनी स्टेट की लोकेशन बता दें। जी, स्टेट की लोकेशन बता दें अपनी। मेरी स्टेट की लोकेशन है तारिक बिन ज़ियाद, क्या कहते हैं, प्लॉट नंबर है S33 और शॉप नंबर 1 नियर रहमान मस्जिद। ठीक हो गया। और कुछ हुक्म सर? ये हमारे वो दोस्त हैं कि जो चलते फिरते काम करते हैं, स्टेट होने के बावजूद भी यही जगह बैठा नहीं जाता। स्प्रिंग लगी हुई इनके जिस्म के अंदर, ये एक जगह खड़े हो ही नहीं सकते हैं। ऐसा लगता है पुलिस वाले जुर्माना आयद कर देंगे इनके ऊपर। ये देखें तो कैमरा नहीं हिला रहा, ये बंदा खुद हिल रहा है। ये देखें, ये टांग उठा ली थी इन्होंने आगे बढ़ने के लिए। उसकी तरफ से फ्री हो गया था मैं, काफ़ी टाइम लग गया। उसके बाद बैठे हुए बात कर रहे थे। तो अभी सीन कुछ ऐसा है कि अभी घर आए, नमाज़ पढ़ी और अब कुछ अपने खाने के लिए लेने जा रहे हैं। बस भूख लग रही थी टाइट वाली, सोचा थोड़ी मछली वछली खा लें, जाना जाएगी इसी बहाने। तो अभी मछली लेने जा रहे हैं। यहाँ पे बहुत रोशन होना चाहिए। दुबई का देखा है कैसा है? वो दुबई है, ये कराची है। दुबई में जब हम लोग सामान लेने उतरे थे, कैसा टहटे रोशनी थी, और यहाँ जो सामान नहीं लेने आए थे तो लग रहा कचाड़ा। दुबई है।
ऐसा लग रहा है रात के 2 बजे मेमनगोड वाले रोड के ऊपर गाड़ी चला रहा हूँ। एयरपोर्ट की बैक साइड लगी नहीं रही है। यहाँ क्या ये पहुँच गए मछली वाले के पास। अभी जाके देखते हैं कौन कौन सी मछलियाँ अवेलेबल हैं इसके पास। हाँ, इनको ये कर दो। और चपाती है? चलो ठीक है। एक पाव और कर दो ये अलग। कुक्कड़, हाँ फिंगर। ये आ गई हमारी मछली और झींगे। हाँ तो यार मछली और झींगे ले लिए हैं। अब इंशाल्लाह ताला घर जाके इसको फोड़ेंगे, इसको मंडेंगे, इसको खाएंगे। जो लोग समझ में आया वो रख लें आप। और इस व्लॉग को मैं इधर ही एंड करता हूँ। इंशाल्लाह ताला फिर मुलाकात होगी एक नए व्लॉग में। और इस व्लॉग को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा